साथियों, हुआ ये, राजा शालभान तो पूर्णमल के उस धूने पर बैठे हुए वहां पर रो रहे थे और राजा के मंत्री ये सोच करके कि जब इतना तपस्वी संत बाग के अंदर आया है, जिसके मात्र पैर रखते ही जो बाग 14 साल से सूखा पड़ा था वो भी एकदम अचानक हरा हो गया, तो क्यों ना बड़ी रानी इंशरादे जो पुत्र वियोग में रो रो करके अंधी हो गई, उसको इस संत के दर्शन करवाएं। हो सकता है इस संत की करामात से महारानी इंशरादे को दिखना भी शुरू हो जाए। तो राजा के मंत्री बड़ी रानी इंशरादे को लेकर के बाग के अंदर आ जाते हैं और पूर्णमल को आदेश था कि तुझे अपनी माता के चरण छू करके आने हैं। जब अपनी जननी माता को आते हुए देखा तो भक्त पूर्णमल अपने धूने से खड़े हो गए और जाकर के महारानी इंशरादे के चरणों को हाथ लगाया और जैसे ही चरण छूते हैं, महारानी इंशरादे ने अपना हाथ पूर्णमल के सर के ऊपर रखा तो उसे यह आभास होने लगा कि तेरा बेटा पूर्णमल शायद तेरे करीब आ गया है। मां की वो ममता जागी और महारानी इंशरादे अपनी आंखों को खोलती है तो आंखों में वो रोशनी फिर से लौट आती है। जैसे ही पूर्णमल ऊपर की तरफ खड़े हुए, पहचान लिया कि ये तो मेरी कोख से जन्मा हुआ मेरा बेटा पूर्णमल है। अपने सीने से लगा लिया, रो पड़ती है और पूछती है कि बेटे, जिस दिन से तू मेरी नजरों के सामने से गया, मैंने इस दुनिया में किसी की शान शकल नहीं देखी। आज 14 साल के बाद में लौट करके आया है, तू कहां था मेरे लाल? तो पूर्णमल बताते कि मां, मेरा कोई दोष नहीं था, मौसी ने झूठा आरोप मेरे ऊपर लगाया था और जल्लादों ने मेरा कत्ल करके मुझे कुएं के अंदर डाल दिया था। मुझे गुरु गोरखनाथ ने जीवन दान देकर के आज तेरे चरण स्पर्श करने के लिए भेजा है। राजा शालभान भी पहचान कर गए और राजा शालभान भी हाथ जोड़ करके खड़े होते हैं और वहां पर राजा शालभान और पूर्णमल के बीच में सवाल और जवाब होते हैं। कैसे भला? बेटे पूर्णमल, कहिए राजन। मैंने तुझे भली भांति पहचान लिया है। तू मेरा वही बेटा पूर्णमल है जिसको मैंने 13-14 साल पहले जल्लादों को सौंप करके कत्ल करवाया था। हे राजन, आपने अपने बेटे पूर्णमल को तो कत्ल करवा दिया, मैं अब आपका वो बेटा पूर्णमल नहीं हूं। बेटे, माँ बाप की बात का को गिल्ला नहीं किया करते। इस फकीरी वस्त्रों को उतार करके और नए राजाशाही वस्त्रों को धारण कीजिए और इस राजगद्दी को संभालिए बेटे। लेकिन ये संभव नहीं है। मेरी बात सुनिए। कहिए। चलता फकीरी चलता फकीरी बना बेटा, मैं तराज सौंप दूं तन सारा, मैं तो गोरखनाथ, मैं तो गोरखनाथ गुरु का बेटा पूर्णमल नथारा हो, पूर्णमल नथारा। तार फकीरी बड़ा बेटा, तार फकीरी बड़ा बेटा, राज सौंप दूं सारा। गोरखनाथ गुरु का बेटा पूर्णमल नथारा हो, पूर्णमल नथारा। क्या मात पिता की पूर्ण बेटा, मात पिता की पूर्ण बेटा, याद रही ना मन में। मैं जीते जी ना भूलूंगा मेरे, जब तक सांस बदले मेरे, जब तक सांस बदले मेरे। बेटे वाली मोह ममता की रात, बेटे वाली मोह ममता की झाली उठे है तन में। अरे पुजती कोन्या दिखे, पुजती कोन्या भड़के
बुढ़ापा तू ही एक सहारा। वो ईश्वर सबका रक्षक है मन भूल में गोते खाना, मन भूल में गोते खाना। साथ गुरु ने मुझे राजा ना महाराज बना दिया मेरे गोरखनाथ गुरु ने, मेरे गोरखनाथ गुरु ने। मैं मानू हूँ कुछ थोड़ी सी तेरे करी कुभात गुरु ने। तने सुखा दिया था, पेड़ लगा दिए फल और पात गुरु ने, फल और पात गुरु ने। कोई देख के लड़की शादी कर दो, कोई देख के लड़की शादी कर दो, उतरे फर्ज हमारा। अरे मैं खाती से निकल गया ना कुएं में पड़ूं दोबारा रे, ना कुएं में पड़ूं दोबारा। तू घर घर मांग के खावे है रो, घर घर मांग के खावे है, दुख दिल पे जाता सहा नहीं। मेरा मान और अपमान का चक्कर अब हृदय अंदर रहा नहीं, हाँ हृदय अंदर रहा नहीं। तन मात पिता समझावे थे पर पूर्ण मान कहा नहीं। मेरे मात पिता गुरु गोरख है तेरे हृदय भीतर दया नहीं, हाँ हृदय भीतर दया नहीं। ना दिल से होता जुदा मेरी राना, दिल से होता जुदा मेरी, तू है आंखों का तारा। तने बीच धार में गेरा था, बड़ी मुश्किल मिला किनारा रे, बड़ी मुश्किल मिला किनारा। मेरी आंखों में जली मेरी आंखों में जल भर आया, वो समय हाथ ना आता। हो कौन किसी का, अरे कौन किसी का पुत्र पिता, अरे कौन किसे की माता रे, हो कौन किसे की माता। धरती ऊपर बड़ा मौज महलों के बीच उड़ाता।